الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم صدق الله العظيم اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کو اپنی قدرت کے شاہکار کے طور پر اور اپنی ذات کے تعارف کے لیے پیدا کیا ہے، اس کائنات میں اللہ تبارک و تعالی نے جتنی چیزیں رکھی ہے، اگر اللہ تعالیٰ کسی ایمان والے کو نگاہ بصیرت عطا کر دے تو وہ ساری چیزیں تسبیح کا دانہ ہے۔ جس طریقے سے تسبیح اور اس کے دانے عام طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد کو گننے کے لیے شمار کیے جاتے ہیں، کسی آدمی کے ہاتھ میں تسبیح کے ہونے کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ یہ ذکر کر رہا ہے، اسی طریقے سے کائنات کا ذرہ ذرہ ایمان والوں کے لیے تسبیح کا دانہ ہے۔ ایمان والا جس چیز پر بھی نظر ڈالتا ہے اس کو دو اینگل سے دیکھتا ہے، ہر چیز کی دو حیثیتیں ہیں، ایک ہے مخلوق ہونے کی حیثیت، جو چیز بھی ہمارے سامنے آتی ہے وہ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ یہ چیز پیدا کی ہوئی ہے۔ جب سوال ہوتا ہے پیدا کی ہوئی ہے تو پھر اگلا سوال ذہن کے اندر یہ آنا چاہیے کہ اس کا پیدا کرنے والا کون ہے، اگر یہ چیز مخلوق ہے تو اس کا خالق کون ہے۔ تو ایمان والا ہر چیز کو اس نظر سے دیکھتا ہے کہ جب اس چیز کو دیکھنے کے بعد اس کو یہ خیال آئے کہ یہ مخلوق ہے تو فوری اس کو اگلا خیال یہ آتا ہے کہ اس چیز کا خالق اللہ تبارک و تعالی ہے۔ ایمان والوں کے لیے کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ تبارک و تعالی کے ذکر اور اللہ تبارک و تعالی کی یاد کا ذریعہ ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے ذکر کو ایمان والوں کے روح کی غذا بنائی ہے۔ اگر انسان کے جسم کو غذا نہ ملے تو جسم کمزور ہو جاتا ہے، اسی طریقے سے اگر انسان کے روح کو غذا نہ ملے تو پھر یہ روح مردہ ہو جاتی ہے، اور یہی دل کا مردہ پن انسان کے ایمان کو کمزور کرتے رہتا ہے اور دیمک کی طرح اندر اندر سے چاٹتے رہتا ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر فرمایا ہو الاول والآخر، اللہ کی ذات وہ ذات ہے جو سب سے پہلے سے ہے، والآخر اور ہمیشہ رہنے والی۔ مرزا غالب کا شعر ہے، نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوگا تو خدا ہوگا۔ کائنات کی ہر چیز سے پہلے سے اللہ تبارک و تعالی ہے اور ہر چیز کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالی رہیں گے، یہ اہل سنت والجماعت تمام مسلمانوں کا بنیادی عقیدہ ہے۔ کچھ نہیں تھا تو اللہ تعالی تھے اور کچھ نہیں ہوگا تو اللہ ہوں گے،
قیامت کے بعد جب کچھ نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ ہوں گے. هو الاول والآخر، اللہ ہی وہ ذات ہے جو سب سے پہلے سے ہے، والآخر اور ہمیشہ رہنے والی، والظاہر والباطن، اور اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ذات ہے جو کھلی ہوئی بھی ہے چھپی ہوئی بھی ہے، نظر بھی آتی ہے نظر نہیں بھی آتی ہے. یہ بڑی عجیب بات ہے کہ ایک ہی چیز چھپی ہوئی بھی ہو اور وہی چیز ظاہر بھی ہو، سمجھ میں آنے والی بات تو نہیں، دو الگ الگ چیزیں ہیں، دو متضاد چیزیں ہیں. خود اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں ظاہر بھی ہوں میں باطن بھی ہوں، میں نظر بھی آتا ہوں اور میں نظر نہیں بھی آتا. اس جملے کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ ظاہر کیسے ہیں باطن کیسے ہیں. اللہ تعالیٰ باطن کیسے ہیں اس کو سمجھنا تو آسان ہے کہ آج تک کسی نے اللہ تعالیٰ کو اپنی آنکھوں سے دیکھا نہیں. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مطالبہ کیا تھا کہ اے رب میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، ربی ارنی انظر الیک، اے اللہ آپ مجھے اپنی ذات کا جلوہ دکھائیے، میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے کہا لن ترانی، اے موسیٰ تم مجھے نہیں دیکھ سکتے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا پرتو روئے زمین کے اوپر یا اللہ کی ذات کا جلوہ روئے زمین کے اوپر پڑ ہی نہیں سکتا. اس کا مقام تو جنت ہے جہاں اللہ تعالیٰ ہر ایمان والوں کو ہر جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد سارے جنتیوں کو اللہ تعالیٰ ایک بڑے میدان میں جمع کریں گے اور وہاں اللہ تعالیٰ اپنا جلوہ دکھائیں گے اور سارے ایمان والے جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کر سکیں گے، مگر وہ تو جنت میں ہوگا، دنیا میں اللہ کا دیدار نہیں ہو سکتا. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے مطالبہ کیا کہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، کیونکہ وہ کلیم اللہ تھے، اللہ سے بات کرنے والے تھے. اللہ نے کہا لن ترانی، اے موسیٰ آپ مجھے نہیں دیکھ سکتے. پیغمبر تھے، اللہ تعالیٰ سے ناز کرنا ان کی صفت تھی، تو موسیٰ علیہ السلام نے اور مطالبہ کیا کہ اے اللہ جلوہ دکھا دیجئے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ولکن انظر الی الجبل، موسیٰ مجھے تو نہیں دیکھ سکتے تم، لیکن اگر تمہارا مطالبہ یہی ہے کہ تم مجھے دیکھو تو ٹھیک ہے، فلاں دن ایک پہاڑ کے اوپر آ جاؤ، اس پہاڑ پر دیکھ لو، میں وہاں اپنی تجلی کا ظہور کروں گا. اگر تمہاری نظریں اس پہاڑ کے اوپر جم گئی فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي، اگر آپ کی نظریں اس پہاڑ کے اوپر جم گئی، آپ اس پہاڑ کے اوپر برسنے والی تجلی کو اگر دیکھ سکے تو پھر تو تم مجھے دیکھ سکو گے. موسیٰ علیہ السلام نے حامی بھر لی، پہاڑ پر گئے. فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَخَرَّ مُوسَى صَعِيقًا، کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پہاڑ کے اوپر اپنی تجلی ڈالی جہاں موسیٰ علیہ السلام کو بلایا گیا تھا، ایک زلزلہ آ گیا وہاں پر، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تجلی کا زور اس قدر شدید تھا وَخَرَّ مُوسَى صَعِيقًا کہ موسیٰ علیہ السلام چیخ مار کر دھڑام سے بے ہوش گر پڑے. فَلَمَّا أَفَاقَ، جب موسیٰ علیہ السلام افاقہ میں آئے، ہوش میں آئے، قال سبحانك، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے اللہ آپ کی ذات پاک، تبت الیک، اور میں جو ضد کر رہا تھا کہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، میں اب اس غلطی سے توبہ کرتا ہوں، مجھے معاف کر دیجیے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کائنات میں ظاہر بھی ہے چھپے ہوئے بھی ہے. چھپے ہوئے ایسے ہیں کہ ہر چیز کے پیچھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کی کرشمہ سازی، اور ظاہر اللہ تعالیٰ ایسے ہے کہ اگر انسان کائنات کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنا چاہے اور اللہ تعالیٰ تک پہنچنا چاہے تو وہ آسانی سے پہنچ سکتا ہے. اسی مفہوم کو علامہ اقبال نے اپنے اس شعر کے اندر بیان کیا، کون سی جاہے جہاں جلوہ معشوق نہیں، کون سی جاہے، فارسی میں جا جگہ کو کہتے ہیں، کون سی جاہے جہاں جلوہ معشوق نہیں،
शौक़ दीदार अगर हो तो नज़र पैदा कर। अगर अल्लाह तबारक व तआला के जन्मों को देखना चाहते हो तो नज़र पैदा करो। ये जो बसारत वाली जो आंखें हैं, देखने वाली आंखें, इन आंखों से अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत और अल्लाह तबारक व तआला की तजल्ली के जलवों को देखा नहीं जा सकता। उसके लिए बसीरत की आंखें पैदा करना पड़े। इसीलिए अल्लाह वाले कहते हैं कि हम हर चीज़ के अंदर अपने महबूब को देखते हैं, अल्लाह को देखते हैं। जब जिस चीज़ के ऊपर भी हमारी नज़र पड़ती है तो हमारा तसव्वुर ये आता है हमारे जहनों में कि ये मखलूक है और इसका खालिक अल्लाह है, ये ममलूक है, ये किसी की प्रॉपर्टी है और इसका मालिक अल्लाह है, ये मालूम है और इसका अलीम अल्लाह तबारक व तआला। अल्लाह जानने वाले हैं, अलीम उनका नाम है, और उनके इल्म में जितनी चीज़ें हैं वो मालूमात कहलाती है। कायनात की जितनी चीज़ें हैं वो सारे के सारे ये अल्लाह तबारक व तआला की मालूमात है और उसके पीछे अल्लाह तबारक व तआला के इल्म का दखल। यहाँ तक की बातें तो थोड़ी सी गाड़ी थी जो बहुत जल्द समझ में नहीं आने वाली थी। अब इन बातों को अगर हल्का कर समझा जाए तो अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों को जगह जगह पर कुरान मजीद में जिक्र की तलकीन की, या अय्युहल्लज़ीन आमनु ज़िकरुल्लाहा ज़िक्रन कसीरा, ऐ लोगों अल्लाह तबारक व तआला का कसरत से जिक्र करो, वसब्बिहूहु बुकरतन व असीला, सुबह और शाम अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह बयान करो। एक जगह पर अल्लाह ने फरमाया वज़्ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन वज़्ज़ाकिरात, कि अल्लाह तबारक व तआला के खास बंदों की एक सिफत ये भी होती है चाहे वो मर्द हो या औरत, वो कसरत से जिक्र करते हैं। एक जगह पर अल्लाह तबारक व तआला ने अक्लमंदों के बारे में फरमाया कि अक्लमंद कौन है, इन फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ि वख्तिलाफिल लैल वन नहार, के आसमान और ज़मीन के पैदा होने में, सूरज और चाँद के बदलने में, रात और दिन के आने जाने में, लआयातिल लिउलिल अलबाब, अक्लमंदों के लिए खुली हुई निशानियाँ। वो निशानियाँ हैं जो निशानियाँ ईमान वालों को अल्लाह तबारक व तआला तक पहुँचाती हैं। वो कौन सी निशानियाँ हैं? फिर आगे अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ीन यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदा वअला जुनूबिहिम, अक्लमंद लोग वो है जो लोग खड़े खड़े अल्लाह का जिक्र करते हैं, बैठे बैठे अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं, और अगर बैठकर थक जाएं या खड़े होकर थक जाएं, लेटें अगर कमर सीधी करने के लिए, थकावट दूर करने के लिए, तो अपने पहलू के बल लेटकर भी वो जिक्र करते हैं। وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, और रूए ज़मीन आसमान और ज़मीन की पैदाइश में गौर व फिक्र करते, मखलूक को देखकर खालिक तक पहुँचने की कोशिश करते, मालूमात को देखकर अलीम तक पहुँचने के रास्ते तलाश करते, ममलूक को देखकर मालिक की पहचान का मादा पैदा करने की कोशिश करते। इसीलिए सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह ने बड़ी फतेह की बात इरशाद फरमाई, यूँ तो अल्लाह ताला ने हर ज़माने में पैगंबरों को भेजा, नबियों को भेजा। नबी का काम होता था बंदों को अल्लाह ताला का तआरुफ करवाना, और हर ज़माने का नबी अपनी अपनी उम्मत में, अपनी अपनी उम्मत के सामने अपने रब का, अपने खालिक का तआरुफ कराते थे, गोया मखलूक को खालिक से जोड़ने का काम करते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम अंबिया किराम की मारिफतों से बढ़कर मारिफतें देकर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाकर भेजा, और अल्लाह ताला ने आपको मारिफतों का ऐसा भरपूर जाम पिलाया कि वो एक आखिरी नबी क़यामत तक आने वाले इंसानों को वो जाम पिलाने की अपने अंदर सलाहियत रखते थे। इसलिए अल्लाह ने इस नबी के बाद क़यामत तक किसी नए नबी के आने पर पाबंदी लगा दी कि पिछली उम्मतों के अंदर नबी जो काम करते थे
अब अल्लाह के नबी के बाद क़यामत तक आने वाले इंसानों में इस नबी के जानशीन वो काम करेंगे और इस नबी के हकीकी वारिस उलमाए किराम वो काम करेंगे और अल्लाह ताला के बंदों को अल्लाह ताला से जोड़ने में वो अपनी नबी की विरासत का भरपूर हिस्सा डालेंगे। तो अंबियाए किराम आते थे अल्लाह तबारक व ताला के तआरुफ के लिए और अपनी अपनी कौम के सामने अल्लाह तबारक व ताला का वो तआरुफ करवाते थे और अपने बंदों को अपनी उम्मतियों को कहते थे कि कायनात के जर्रे जर्रे के अंदर गौर व फिक्र करो, अल्लाह को तलाश करो। सजदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह कहते हैं कि अल्लाह ने नबियों को दुनिया में इस वजह से भेजा ताकि इंसानों के ऊपर हुज्जत तमाम हो जाए, कल को क़यामत में कोई आदमी ये ना बोले कि साहब मुझे कोई बताने वाला नहीं आया था, मेरे सामने अल्लाह का तआरुफ करने वाला कोई नहीं आया था, कल को कोई आदमी ये ना कहे इसलिए अल्लाह ने पैगंबरों को भेजा। अब इसके आगे सगीदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह क्या बड़ी मज़ेदार बात कहते हैं, हजरत कहते हैं कि अगर दुनिया के अंदर एक नबी भी ना आते और क़यामत में अगर कोई काफिर अल्लाह के सामने ये कहता कि अल्लाह मेरे सामने हक बात कहने वाला या आपकी ज़ात का तआरुफ करने वाला कोई नहीं आया था, लिहाजा आप मेरे उज़्र को कबूल कीजिए और मुझे जन्नत में डाल दीजिए, तो इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह कहते हैं कि तब भी इस आदमी का ये उज़्र काबिल कबूल नहीं होता, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर इंसान को अक़ल दी और कायनात के अंदर अल्लाह ताला ने हज़ारों नहीं करोड़ों की तादाद में अपने करिश्मों को फैला कर रखा। अब इंसान के अक़ल का काम ये है कि आदमी कायनात के इस रद्द बदल को देख कर, इस मखलूक को देख कर खालिक को तलाश करे, पैगम्बरों का मोहताज ना बने। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, तफक्करू फी खल्किल्लाह, अल्लाह की मखलूक में गौर व फिक्र करो, सोचो अल्लाह की कायनात को परखो। एक हदीस अल्लाह के नबी की है कि जो बंदा दिन भर काम काज में थक कर रात में बिस्तर पर लेटता है, नंगे आसमान तले बिस्तर के ऊपर लेटा हुआ है और जब वो लेटा हुआ है तो जा बजा उसकी निगाहें आसमान के ऊपर गई, उसने आसमान के अंदर बहुत सारे सितारों को देखा, चांद को देखा और उसके एक निज़ाम को उसने देखा और बिस्तर पर लेटे लेटे वो अपन ये सोचता है, रब्बना मा खलकता हाजा बातिला, एला आपने इस कायनात को फजूल के पैदा नहीं किया, इन सितारों के पैदा होने में, इस चांद के पैदा होने में, इस सूरज के कई करोड़ों साल बेशतर इस सूरज के अपने अपने वक्त पर निकलने और डूबने में, बारिश के निज़ाम में, हवाओं के निज़ाम में, बादलों के निज़ाम में, समंदरों के निज़ाम में, अलगरस कायनात के जर्रे जर्रे के अंदर ऐ अल्लाह आपकी करिश्मा साजियाँ हैं, आपने इन चीज़ों को बेफैज के नहीं पैदा किया। बंदा ये सोचता है बिस्तर के ऊपर लेटे लेटे और यूँ सोचता है कि मेरा घर चंद स्क्वायर फीट के मेरे घर की छत है और उस छत को रोकने के लिए मुझे कुछ पिलरों का सहारा और कुछ दीवारों का सहारा लेना पड़ता है, अल्लाह ताला ने इतना बड़ा आसमान बगैर सहारे के पैदा किया। इन्नल्लाह युम्सिकु समावाति वल अर्दा अन तज़ूला وَلَئِنْ زَالَتَا إِنْ أَمْسَكَهُمَا مِنْ أَحَدٍ مِنْ بَعْدِ إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا, कि अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान और ज़मीन को बग़ैर सपोर्ट के सहारा दिया हुआ है, अगर अल्लाह तबारक व तआला आसमान के सहारे को खींच लेते तो सारा आसमान धड़ाम से ज़मीन के ऊपर गिर जाता, अगर अल्लाह तआला कहते हैं कि ज़मीन पानी के ऊपर तीर रही है, अगर अल्लाह ताला ज़मीन के बैलेंसिंग को या उसके ऑक्सीजन को ख़त्म कर देते तो ये ज़मीन पानी के अंदर डूब जाती और सारी कायनात फना हो जाए, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला की कुदरत है जो सबको बैलेंस दी हुई है, संभाली हुई है। वला इन ज़ालता इन अमसकहुमा मिन अहदिन मिन बादी,
कि अल्लाह के अलावा कायनात के अंदर कोई ताकत ऐसी है ही नहीं जो आसमान को संभाल सके, ज़मीन को संभाल सके। अब बंदा बिस्तर के ऊपर लेटे लेटे ये सोच रहा है कि अल्लाह ने इतना बड़ा आसमान बनाया, बग़ैर सुतून के बनाया, कितनी बड़ी मेरे कुदरत, मेरे रब की कुदरत है और कितनी बड़ी करिश्मा साजी मेरे रब की है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मामूली बंदा चंद मिनट बिस्तर के ऊपर लेटे लेटे अल्लाह ताला की कुदरत के बारे में ये चंद बातें सोचता है, बदले में अल्लाह ताला इसके सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। ये जो हदीस पाक के अंदर है ना कि थोड़ी देर गौर व फिक्र करना 60-70 साल की नफिल इबादतों से बेहतर है, ये मतलब है उसका। उसका हकीकी मतलब ये है कि आप बैठे बैठे अल्लाह तबारक व तआला की कायनात में गौर व फिक्र करो। अच्छा, उसका मतलब ये क्यों है कि अल्लाह की कुदरत को सोचने का सवाब 60-70 साल की इबादत के बराबर। आप तस्बीह लेकर जिक्र करने के लिए बैठ गए, आपके पीछे 2-4 लोग आए, आपके दिल में फौरी वसवसा आया कि मैं तस्बीह पढ़ता रहूँगा ताकि पीछे वाले लोग मुझे जाकिर कहते रहें, मैं नमाज पढ़ता रहूँगा ताकि लोग मुझे देखकर ये कहें कितना बड़ा नमाजी है, मैं सदका करता रहूँगा लोग मुझे देखकर ये कहें कि कितना नेक इंसान है, देखो कितनी गरीबों की मदद करता है। ये जितनी नेकियाँ कर रहा है हर नेकी के अंदर कहीं ना कहीं इसकी नफ्स की मिलावट शामिल है। ये अमल वो अल्लाह तबारक व तआला को दिखाने के लिए करना चाहता है, लेकिन वहाँ अल्लाह के बंदों को दिखाने की बातिल नीयत उसमें ऐड होती है, बरखिलाफ़ इसके कि एक आदमी खामोश बैठा हुआ है और अब सिर्फ उसकी निगाहें खुली है, जबान बंद है, कान बंद है और अल्लाह की कायनात को देखकर गौर फिक्र कर रहा है। ये ऐसा जिक्र है कि इसके अंदर रत्ती बराबर दिखा दे का दूर दूर तक शायबा नहीं हो सकता। किसी देखने वाले को ये ख्याल भी नहीं आ सकता कि यह अल्लाह ताला की कायनात में गौर फिक्र कर कर गोया जिक्र से 2 कदम आगे बढ़कर फिक्र के समंदर में डूबा हुआ। और ये ऐसी इबादत है कि इस इबादत का तो फरिश्तों को भी पता नहीं, क्योंकि फरिश्ते तो देखकर लिखते हैं, इंसान के अंदर जो ख्यालात पकते हैं उसके गवाह सिर्फ अल्लाह होते हैं, फरिश्तों को अल्लाह तबारक व तआला ने वहां तक पहुंच नहीं दी। तो ये एक ऐसी इबादत है, कि जिसको सिर्फ अल्लाह जानते हैं, अल्लाह के अलावा कोई और नहीं जानता। यही वजह है हदीस पाक के अंदर है अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब अल्लाह ताला कयामत के दिन सारे जहन्नमियों में से जो जिसके दिल के अंदर मन काना फी कल्बिही मिसाल हब्बतिन मिन खर्दलिन मिन ईमान, के जिस बंदे के दिल के अंदर राई के दाने के बराबर या तिल के दाने के बराबर या मामूली खशखश के दाने के बराबर भी अगर किसी बंदे के दिल के अंदर ईमान होगा, अल्लाह उसे भी जन्नत में डालेंगे। जहन्नम में जाना ज़रूरी था तो अल्लाह वहाँ सजा देंगे, फिर जन्नत में पहुँचाएंगे उसे। अल्लाह ताला फरिश्ते से कहेंगे कि जाओ जहन्नम में, कोई ईमान वाला हो तो तलाश कर कर लाओ, उसे जन्नत में डालना। फरिश्ते जाएंगे अपने हिसाब से सारे जहन्नम के चप्पे चप्पे का सर्वे करेंगे और वो देखेंगे कि कोई अब ईमान वाला बाकी नहीं। अल्लाह तबारक व तआला फिर भेजेंगे फरिश्तों को कि जाओ अच्छे से तलाश करके आओ, कोई ना कोई तो ईमान वाला मिलेगा, किसी ना किसी दिल के अंदर जर्रा बराबर ईमान का शम्मा तो बाकी रहेगा, जाओ जाके ढूंढ कर आओ। जाएंगे फरिश्ते, ढूंढेंगे, कुछ नहीं मिलेगा। फिर फरिश्ते अपने इज्ज़त का और अपने इंतसारी का इजहार करेंगे और अल्लाह तबारक व तआला के सामने गोया वो सरेंडर हो जाएंगे और ये कहेंगे कि अल्लाह हमारे बस में तो वैसा कोई बंदा नज़र नहीं आता कि जिसके अंदर कुछ ना कुछ ईमान बाकी हो। अल्लाह कहेंगे कि ठीक है बैठ जाओ। कहते हैं कि अल्लाह ताला समंदर से एक अंगार के एक डल्ले को उठाएंगे और वो अंगार का डला ऐसा होगा जो जल जल कर बिल्कुल ऐसा छोटा सा हो चुका होगा। वो दरअसल एक इंसान होगा जो जहन्नम के अजाब में जलते जलते झुलसते झुलसते उसकी हैसियत एक आध इंच के बराबर हो जाए। अल्लाह ताला उसे निकालेंगे पहले और निकाल कर उसको आब हयात में डाला जाएगा। जहन्नम के अजाब के असर को उससे ख़त्म किया जाएगा, उसके बाद उसको नई जिंदगी दी जाएगी।
और अल्लाह ताला उसे जन्नत का खुल्ला पहनाएंगे, जन्नत का जोड़ा पहनाएंगे, फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व ताला उसको जन्नत में डालेंगे। फरिश्ते कहेंगे कि ऐ अल्लाह ये कौन था, तो अल्लाह तबारक व ताला फरमाएंगे कि मेरे सारे बंदों में जितने बंदों को मैंने दुनिया में पैदा किया, गोया सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से लेकर कयामत की सुबह के दिन पैदा होने वाले बच्चे तक, ये जो अरबों की तादाद में जो इंसान दुनिया के अंदर पैदा हुए हैं, उनमें ये आखिरी वो इंसान होगा जिसके ईमान पर सिर्फ अल्लाह गवाह होंगे, फरिश्तों को भी उसका दूर दूर तक अंदाजा नहीं होगा। तो ये जो आदमी फिक्र करता है ना, अल्लाह की कायनात को देखकर सोचना, गौर फिक्र करना, अल्लाह तबारक व ताला तक पहुँचने की कोशिश करना, अल्लाह तबारक व ताला की मारिफत हासिल करने की फिक्र करना, ये इतनी बड़ी इबादत है कि इस इबादत में अल्लाह के अलावा ना बंदे और ना फरिश्ते और ना कोई मखलूक कोई इसकी गवाह नहीं बनती। इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये गौर और फिक्र करना 60-70 साल की इबादत से ज़्यादा अफजल। उस मर्तबे तक पहुंचने के लिए आदमी को जाकिर बनना चाहिए, जिक्र करना चाहिए। इंसान दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने इंसानों के जितने आमाल हैं उसकी दो ही किस्में, हर इंसान का अमल या तो नेक होगा या बुरा अमल होगा, और अल्लाह ताला ने दोनों आमाल की अलग अलग तासीर रखी है। अगर आदमी का अमल अच्छा है, इंसान के दिल को सुकून पहुंचाएगा, जिंदगी में बरकतें पैदा करेगा, और अगर आदमी का अमल बुरा है तो फिर इंसान गुनाह इंसान को कहीं ना कहीं से परेशान करता है अंदर। ये जितने लोग डिप्रेशन का शिकार हैं, ये जितने लोग रिश्तों में, कारोबार में, घर में, अपनी कमाइयों में बेबरकती का शिकार है, अगर आप तलाश करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको एक बुनियादी सबब उनकी जिंदगियों के अंदर गुनाह का माहौल होगा। इसीलिए अगर जिंदगी के अंदर सुकून हासिल करना चाहते हो तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, आगा रहो कि दिलों का सुकून अल्लाह ताला ने अपनी याद में अपने जिक्र में रखा। आदमी जितना अल्लाह तबारक व तआला को याद करेगा उतना आदमी के दिल में ठंडक महसूस होगी। एक बहुत बड़े इमाम गुजरे हैं तारीख इस्लाम के, इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह, जेल के अंदर उनको डाल दिया गया, अपने वक्त के बड़े छोटी के इमाम और बड़े अल्लाह वाले, लेकिन साथ ही साथ जिंदगी के अंदर नेकियों का माहौल इस दर्जे ज्यादा था, कोई फतवा लिखने के लिए, कोई मसला लिखने के लिए बैठते थे। अपने वक्त का इतना बड़ा इमाम है, अगर कोई किसी सवाल का जवाब अगर नहीं मिलता तो वो ये ख्याल करते कि शायद मुझसे कोई गलती हो गई या मुझसे कोई गुनाह हो गया। कापी पेन बाजू में रख देते, वजू बनाकर क़िबला रुख बैठकर 1000 मरतबा अस्तग़फ़ार करते, फिर उसके बाद लिखने के लिए बैठते। तो कहते हैं कि जब जब भी मुझे किसी सवाल का जवाब नहीं मिलता तो मैं इस्तग़फ़ार कर अल्लाह से दुआ करते हुए बैठ जाता हूँ, जो सवाल का जवाब मुझे किताबों में नहीं मिलता अल्लाह ताला अपनी ज़ात से उस सवाल का जवाब मेरे दिल में डाल देते हैं। आज उनकी किताबें 200 से ज़ायद किताबें उन्होंने अपनी ज़िंदगी के अंदर लिखी, आज उनकी किताबों के अंदर ऐसा इल्म भरा पड़ा है कि आज उनकी एक किताब है मिनहाजुस सुन्ना, पूरी दुनिया के अंदर वो आदमी आलिम कहलाने के काबिल नहीं है जिसने इमाम इब्ने तैमिया की ये किताब मिनहाजुस सुन्ना का मुताला न किया हो। ऐसा इल्म अल्लाह ने दिया था कि उनके बाद वाला उनकी किताब पढ़े बगैर आलिम बन ही नहीं सकता। बादशाह ने उनको जेल में डाल दिया। अब जेल की जिंदगी बड़ी खुशहाल जिंदगी उनकी होती। उनके शागिर्द उनसे कहते कि हजरत क्या बात है, हमने तो सुना था कि जेल की जिंदगी, सलाखों के पीछे की जिंदगी इंसान के लिए बड़ी कैद बंद की, सहूबतों की, मसायब की, तकलीफों की जिंदगी होती, और आप तो इतना मजे में हैं। हजरत कहते थे कि मैं अपनी जन्नत साथ लेकर आया हूँ। शागिर्द कहते कि आपकी जन्नत क्या है,
हजरत कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को दुनिया के अंदर जन्नत दे दी है। जो आदमी अपनी हिम्मत से दुनिया की जन्नत में नहीं जाता, मरने के बाद फिर अल्लाह की जन्नत में वो कभी नहीं जा सकता। ये तो बड़ी लचकदार बात थी। शागिर्दों ने पूछा कि हजरत दुनिया की जन्नत क्या है? हजरत कहने लगे कि दुनिया की जन्नत अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र है। और उन्होंने कहा कि मेरे शागिर्दों, तुम यकीन मानो, मुझे अल्लाह की याद के अंदर वो मजा आता है कि मुझे, मैं चाहे बाहर रहूं घर में, या लोगों के दरमियान में रहूं, या तन्हाई के अंदर ही रहूं, या जेल के अंदर रहूं, चूंकि हर दम मेरा रब मेरे साथ में है और ये दुनिया के जेल मेरे और मेरे रब का ताल्लुक ख़त्म नहीं कर सकते, इसलिए मैं हमेशा दुनिया के अंदर जन्नत के मज़े लूट रहा हूं। कुछ तो बात थी अल्लाह वालों की, कुछ तो राज था उनकी ज़िंदगियों के अंदर, जो इतनी मरतबा वो अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र किया करते। आदमी को ज़िंदगी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला के जिक्र का माहौल पैदा करना चाहिए। चलते फिरते, उठते बैठते, इंसान की ज़बान कम अज़ कम ज़ाकिर रहनी चाहिए। पिछले ज़माने के अंदर जिक्र का ऐसा माहौल था कि लोग नाफरमान होने के बावजूद भी जिक्र करते थे। अकबर बादशाह का आपने नाम सुना। अकबर बादशाह बड़े नेक बादशाह थे पहले, बाद में उनके ख्यालात बदले, फिर अकबर ने एक नया दीन इस्लाम के पैरलर में लाकर खड़ा कर दिया। और अकबर का एक ख्याल बन गया, चूंकि वो ज़माना चांद के सालों के हिसाब से 1000 साल अल्लाह के नबी के हिजरत के मुकम्मल होने का ज़माना था, आज से करीब 450 साल, 442 साल पुराना वो ज़माना था। तो किसी ने अकबर से ये कह दिया कि बादशाह, नबी का जो दीन था वो सिर्फ 1000 साल के लिए था, अब नबी का दीन ख़त्म हो गया, अब आप अल्लाह ताला का साया है। इसीलिए अकबर अपने आप को ज़िल्ले इलाही कहता था, खुदा का साया कहता था। और इन गलत मौलवियों ने, गलत मुल्लाओं ने अकबर को मशवरा दिया कि अब आप एक नया दीन कायम कीजिए। अकबर ने अपना एक नया दीन लॉन्च किया जिसका नाम दीन इलाही था। अपने आप को ज़िल्ले इलाही कहता, खुदा का साया, और उस दीन का नाम दीन इलाही रखा गया। और वो दीन भी बड़ा अजीब दीन था। उस दीन के अंदर ये भी बुनियादी चीज़ थी कि उलमा रोज़ाना अपनी दाढ़ी का शेविंग कर बादशाह के कदमों में लाकर वो बाल डालेंगे। उस दीन का हिस्सा ये भी था कि बादशाह की निगरानी के अंदर बाज़ाब्ता ज़िनाकारी के अड्डे कायम होंगे, बाज़ाब्ता शराब खाने और जुआ खाने कायम होंगे। अलगरज बादशाह के ख्यालात बदल गए, उनका दीन बदल गया, अकबर बादशाह बददीन हो गया। कहते हैं कि अकबर बादशाह को भटकाने वालों में, गुमराह करने वालों में दो दुनियादार मौलवी थे, एक का नाम अबुल फजल था, दूसरे का नाम फैजी था। और इन्होंने सारे सल्तनत खुदादाद हिंदुस्तान के अंदर, जिसकी सरहदें उस ज़माने में बर्मा अफगानिस्तान तक जाकर मिलती थी, आज का पाकिस्तान उस वक्त वजूद में नहीं आया था, बल्कि वजूद के तसव्वुर ख्याल में नहीं आया था, इतने बड़े सल्तनत खुदादाद हिंदुस्तान का बादशाह अकबर, और उस अकबर को भटकाने वाले, गुमराह करने वाले ये जो मौलवी थे, जाहिर बात है कि हक परस्तों की जो जमात थी उनके दिलों के अंदर भी लावा पक रहा था इन मौलवियों के बारे में। चुनाचे कहते हैं कि एक सफ़र के अंदर अबुल फजल और फैजी, ये जो दो मुल्ला थे जिन्होंने अकबर बादशाह के पहले दिमाग पर कंट्रोल किया और उसके दीन को बदला और सारे मुल्क के अंदर से इस्लाम को हमेशा के लिए ख़त्म करने के लिए और उसके पैरलर में एक नया दीन लॉन्च करने के लिए पूरी तैयारी उन्होंने कर ली और उसके उस प्रोजेक्ट के ऊपर लंबा चौड़ा काम भी हो चुका था। कहते हैं कि ये दो मुल्ला बड़ी दूर किसी इलाके के अंदर कुछ लोगों के हाथ पकड़े गए। उन लोगों ने चाहा कि इन कमबख्तों को तड़पा तड़पा कर मारना चाहिए। कहते हैं कि उन्होंने उनको मारने के लिए पहले उनकी उंगली काटी, फिर उसके बाद उनका हाथ काटा, ऐसा कि उनका एक एक आज़्म काटे ताकि वो तड़प तड़प कर मरे। कहते हैं कि जब इस मौलवी की जबान काटी जाने लगी तो वो ये कहने लगा कि देखो, मेरी जबान को मत काटो, मेरे सारे जिस्म को काट लो, क्योंकि मैंने जब से अब तक होश संभाला है सिवाय नींद की हालत के, बेदारी की हालत में आज तक कभी मेरी जबान जिक्र से गाफिल नहीं रही।
दुनियादार मौलवियों का, बेदीन मौलवियों का किसी ज़माने में ये आलम था कि उनकी ज़बानें इतनी ज़ाकिर होती थी कि उसने नबी के दीन को ख़त्म करने की पूरी तैयारी कर ली थी, और ज़बान का आलम यह था कि उस वक़्त भी उसकी ज़बान मुसलसल ज़िक्र करते रहती थी। इसीलिए सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में है कि जब बैतुल खला में जाते तो मुट्ठी भर कंकरियाँ लेकर मुंह में डाल के जाते थे। किसी ने कहा कि हज़रत ये क्या माजरा है, तो हज़रत ने कहा कि जिक्र करने की इतनी आदत पड़ चुकी है कि अब तो नींद में रहता हूँ ज़बान से जिक्र जारी रहता है, और बैतुल खला में जाता हूँ चूँकि गंदगी की जगह है, वहाँ मेरे रब का पाक नाम कहीं मेरी ज़बान से अदा ना हो जाए, इसलिए ज़बान में मुँह भर कंकरियाँ भर कर जाता हूँ। आदमी को ज़ाकिर बनना चाहिए, जिक्र करने से अल्लाह तबारक व तआला लोगों को दिलों का चैन सुकून अता करते, कमाइयों में बरकतें देते। मदीना मुनव्वरा के अंदर एक बुजुर्ग मशहूर थे, हाल हाल में इंतकाल हुआ, लोग दूर दूर से आते थे बर्रे सग़ीर एशिया के, और उनकी दुकान के ऊपर उनकी रोटी खरीद कर जाते थे, और लोगों का ये ख्याल था कि हम इतनी होटलें हैं मदीना के अंदर, किसी होटल का खाना खाते हैं तो हमारी वो कैफियत नहीं बनती जो इनके होटल की रोटी खाकर कैफियत बनती है। किसी ने वजह पूछी तो उन्होंने कहा कि मैं रोटी खाली नहीं बनाता, बल्कि रोटी बनाते बनाते रोज़ाना 1,00,000 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र करता हूँ। उसकी बरकतें अल्लाह तबारक व तआला उनके हाथ में बनने वाली रोटी में ऐसी डालते थे कि लोग उस रोटी को खाने के बाद लोगों को कुश्ती का ही ख़त्म हो जाती थी, और वो वजू बनाकर जाकर नमाज पढ़ते थे, और उनका ये ख्याल था कि नमाज में दिल लगता था। अल्लाह तबारक व तआला के जिक्र की बड़ी बरकत है, दूर दूर तक इसके असरात। तारीख़ इस्लाम के अंदर एक बहुत बड़े इमाम गुजरे हैं, इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाहि अलैह, अपने वक्त के बड़े आलिम। एक ऐसा ज़माना जिस ज़माने में फ़लासफ़ा और मनातिका का फितना उठा, और बड़ी तेज़ी से इस्लाम को सफ़े हस्ती से मिटाने के लिए वो फितना आगे बढ़ता रहा। अल्लाह ने ऐसे ज़माने में सैयदना इमाम ग़ज़ाली को खड़ा फरमाया। अगर इमाम ग़ज़ाली ना होते तो आज ये ज़मीन पर कोई अल्लाह का नाम लेने वाला बाकी नहीं होता। इमाम ग़ज़ाली के बारे में लिखा हुआ है, 35 साल की उम्र, और अपने वक्त के बहुत बड़े इमाम, बहुत बड़े मुफ्ती, नमाज पढ़ा रहे हैं। हैज़ के मसाइल वाली आयत नमाज के अंदर आ गई। पीछे उनके एक भाई थे अहमद बिन मोहम्मद ग़ज़ाली, और इमाम ग़ज़ाली का नाम था मोहम्मद बिन मोहम्मद ग़ज़ाली। भाई नमाज तोड़ दिए, जाकर कोने में खड़े होकर अलग नमाज पढ़ने लगे। अब इमाम ग़ज़ाली ने देखा अपने भाई को, ये क्या घटिया हरकत है कि मैं इतना बड़ा इमाम, मेरा भाई मेरे पीछे नमाज नहीं पढ़ता तो लोग मुझे क्या बोलेंगे। जाकर उन्होंने माँ से शिकायत की, माँ से कहा कि अम्मा जान, मैं जब जब भी नमाज पढ़ाता हूँ मेरा भाई मेरे पीछे नमाज नहीं पढ़ता, जमात की नमाज छोड़कर कोने में जाकर ये अलग से नमाज पढ़ता है। तो अम्मा जान ने अपने उस बेटे को बुलाकर पूछा कि बेटे ऐसा क्यों करते हो तुम, तो उन्होंने कहा कि अम्मा जान मेरा कसूर नहीं है, किसी से पूछो। अम्मा ने कहा कि बेटे भाई कह रहा है कि इसमें आपकी गलती है। इमाम ग़ज़ाली ने कहा कि मेरी क्या गलती, तो भाई ने कहा कि अच्छा नमाज किसके लिए पढ़ी जाती है मुफ्ती साहब ज़रा बताइए। उन्होंने कहा कि अल्लाह के लिए पढ़ी जाती है। इमाम ग़ज़ाली ने कहा, उनके भाई ने कहा बड़ी ईमानदारी से बताना, अल्लाह को हाजिर और नाज़िर जानकर बताना, मैंने जब जब भी आपके पीछे नमाज तोड़ी थी क्या आपका दिल नमाज में था या मसले मसाइल की किताबों में था। उन्होंने सच्चे दिल से इकरार किया कि हाँ उस वक़्त तो मेरा दिल नमाज में नहीं था। इमाम ग़ज़ाली के भाई ने कहा कि यही वजह है कि मैं इसके पीछे नमाज नहीं पढ़ता हूँ, जब जब भी ये नमाज में दुनिया की तरफ इसका ख्याल जाता है मैं नमाज तोड़ देता हूँ, कि ऐसी दुनिया वाली नमाज या जिन सजदों में दुनिया बसती है ऐसों के पीछे नमाज पढ़ना जायज़ नहीं। तो इमाम ग़ज़ाली से जब माँ ने कहा कि बेटे कहीं तूने कुछ हराम लुकमा तो नहीं खाया, कहीं तूने कुछ झूठ तो नहीं बोल दिया, कहीं तूने किसी को गलत मसला तो नहीं बता दिया कि जिसकी नबूवत पे तेरी नमाजें ऐसी, इमाम ग़ज़ाली ने अपने आमाल का मुहासबा किया, और उन्होंने कहा कि अम्मा जान बड़े वसूख से और पूरे एतमाद से कह रहा हूँ कि मैंने अब तक कोई ऐसी गलती नहीं की। तो अम्मा जान सोच में पड़ गई,
अम्मा जान सोचने लगी कि बेटे अगर तेरी ऐसी गलती कोई नहीं थी तो फिर क्यों तेरी नमाजों में जड़बड़ हो रही है। सोचते सोचते माँ ने कहा, माँ को ख्याल आया कि हाँ बेटा मुझसे गलती हो गई थी जिसकी नहुसत से तेरी नमाजें खराब हो रही है। बेटे माँ की तरफ मुतवज्जे हुए, पूछने लगे कि अम्मा जान वो क्या गलती। इमाम गजाली की वालदा कहने लगी कि बेटे जब मैं हमल से थी और तुम मेरे पेट में थे तो मैं गेहूँ सुखाने के लिए घर के छत पर चढ़ी थी। मैंने गेहूँ को छत पर सुखा दिया और चूंकि हमारे घर के बाजू में एक और एक छत थी, उस छत से हमारे घर की छत मिली हुई थी। मैं वहाँ पर गई तो मैंने देखा कि वहाँ कुछ खजूरें सूख रही हैं। मैंने एक खजूर उठाया और उस मकानदार औरत की इजाज़त के बगैर खा लिया। शायद मेरे बेटे मैंने भी जब से होश संभाला है ज़िंदगी में उस एक खजूर के अलावा आज तक मैंने एक दाना भी हराम का नहीं खाया। शायद यही वजह है कि उसकी नहुसत से आज मेरे बेटे का दिल उसकी नमाज में नहीं लगता। माँ को ख्याल आया, जाकर उसने माँ ने अपनी पड़ोसन से माफ़ी मांगी। इमाम गजाली कहते हैं कि फिर उसके बाद मेरी नमाजों के अंदर से दुनिया के ख्याल ख़त्म हो गए। तो ये जिक्र की बरकतें, अल्लाह के नाम की बरकतें और आदमी के अंदर ऐसी ऊंची उड़ान और आदमी के अंदर ऐसी पहुंच होती है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको जाकिर बनाए, चलते फिरते उठते बैठते अपने मुबारक नाम का विर्द करने वाला अल्लाह तबारक व तआला हमें बनाए। चूँकि नमाज का वक्त तो ख़त्म हो चुका है।